हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल कंप्लीट सॉल्यूशन में। दोस्तों आज एएलपी टेक्नीशियन का आंसर की आ चुका है और लगभग सर्वे में जिस तरह से देखा गया कि बहुत सारे मैंने आंसर की देखे अभी, और वहाँ पे एक अनुमान लगाया जा सकता है कि जैसे मैंने देखा कि लगभग जनरल के जो था वो 40 41 42 इसी तरह से आ रहा था मार्क्स। अभी दो चार मैंने ओबीसी का देखा, वहाँ पे 38 ऐसे करके 38 39 37 ऐसे करके था। एक आध का 40 41 था। तो मतलब जिस तरह से एक्सपेक्ट किया गया था स्टार्टिंग में कि 55 50 लोग को बोल रहे थे कि हाँ 55 मैंने क्लियर किया है, मैंने 55 बनाया है, मैंने 60 बनाया है, इस तरह से बहुत सारी बातें हो रही थी। लेकिन सब निगेटिव मार्किंग में जाने के बाद ओवरऑल यहाँ पे कट छट के दोस्तों ज़्यादातर लड़कों का 40 से ज़्यादा सही नहीं कर पाए हैं। कुछ लड़के जो हैं वो 45 46 ऐसे किए हैं, नहीं तो ज़्यादातर 40 40 मतलब 45 कम किए हैं, 40 तक ही ज़्यादातर गए हैं। 40 आपने भी अगर एलपी टेक्नीशियन का एग्ज़ाम दिया हुआ तो आप देख सकते हैं अपना। तो इस तरह से कट ऑफ यहाँ पे ज़्यादा जाने की संभावना नहीं है, फिर भी एक दोस्तों अनुमान आप लगा सकते हैं। मुझे जहाँ तक लगता है, आप अपना राय दीजिएगा, मुझे जहाँ तक लगता है जनरल का यहाँ पे दोस्तों 42 से 45 के बीच में जाने की संभावना बन रही है, क्योंकि हम खुद देखें यहाँ पे जनरल का कि 42 43 40 यहाँ पे इस तरह से लोग स्कोर किए हैं। बहुत सारे आंसर की मैं सुबह से ही देख रहा हूँ। और ओबीसी का दोस्तों यहाँ पे जहाँ तक मेरा अनुमान है, ओबीसी का यहाँ पे 40 से 42 के बीच में जा सकता है। ओके, 40 से 42 के बीच में जा सकता है यहाँ पे ओबीसी का। अब यहाँ पे एससी एसटी की अगर बात करें तो एससी का आपको 36 से 40 के बीच में जा सकता है, ठीक है, 36 से 40 के बीच में। और एसटी का आपको जा सकता है 35 से 38। तो दोस्तों ये क्यों हुआ? जिस तरह से लोग अंदाज़ा लगा रहे थे कि 50 करके आए हैं, 55 करके, लेकिन लोग निगेटिव ज़्यादा कर दे रहे थे, तो उसके वजह से इनका नंबर यहाँ पे कुछ मिस हो गया, कम हो गया। नॉर्मलाइजेशन के बाद कुछ जिसका कम आया है, टफ शिफ्ट हुए हैं, तो मे भी हो सकता है कि उनका कुछ मार्क्स बढ़ जाए। फिर भी एक अनुमान के था, आप कट ऑफ फाइनलाइज कर सकते हैं कि जनरल का 42 से 45, जहाँ तक मुझे लगता है इससे ज़्यादा नहीं जाएगा, ये इतना लेकिन जाएगा। और ओबीसी में आपको वही 40 से 42 के बीच में मैंने बताया। और ये एससी एसटी का जो है, एससी का 36 से 40, एसटी का आपको 35 से हो जाएगा। तो ये अनुमानतः रहने वाला है लोको पायलट टेक्नीशियन में। सो फ्रेंड्स, आपको क्या लगता है? आप भी अपनी राय कमेंट में दे सकते हैं। आपको क्या लगता है, आपके कितने नंबर्स आए हैं? तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।